आपका पंखा भी ऐसे झटके मार मार के डांस करके चालू हो रहा है, तो ये सीरियस मैटर है। क्यों सीरियस मैटर है, समझाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। बात बहुत छोटी है, लेकिन लॉन्ग टाइम में ये 100% गिरेगा गिरेगा गिरेगा। कैसे गिरेगा, क्यों गिरेगा, बताता हूँ। जब पंखा हम शुरू करते हैं, पंखे की स्विच चालू करते हैं, तो पंखा इस तरीके से झटके मार मार के स्टार्ट होता है। 3-4 बार खट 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 करके वो अपनी स्पीड पकड़ लेता है। ऐसा इसलिए होता है कि पंखे के ऊपर ये रबर क्लैम के अंदर इस टाइप में रबर होता है, और ये रबर यहाँ पे ऐसे लगता है। और ये जब रबर कट जाता है तो आप देखोगे, तो ये क्लैम जब इस तरीके से ऐसे ऐसे होता है, तो ये देख रहे हो यहाँ भी कट रहा है, ये ये यहाँ भी कट रहा है। और ये तो कट ही रहा है, उसके साथ में जो यहाँ पे बोल्ट होता है, यहाँ पे जो शाफ्टिंग में लगता है, यहाँ पे ये वाला बोल्ट कुछ इस तरीके से कट जाता है। ये देखिए, ये ये ध्यान से देखो, ये देखो ये भी कट गया है। और धीरे धीरे ये पाइप के अंदर ऐसे झटके लग लग के इसके अंदर खांचा पड़ जाता है। ये देखो, ये 50% कट गया है। ये कुछ दिनों में ये गिरने ही वाला था। तो इसका सॉल्यूशन ये है दोस्तों, रबर मिलता है, अलग से भी मिलता है, या तो पूरा अच्छा क्लैंप आता है। जब भी अगर आपका पंखा इस तरह के झटका मार रहा है, तो इसका रबर क्लैंप चेंज करवाना चाहिए, नहीं तो पंखा नीचे गिरेगा। क्योंकि मुसीबत किसी को पूछ के नहीं आती है। ऐसी इलेक्ट्रिक की छोटी छोटी जानकारी और टिप्स के लिए इलेक्ट्रिक फॉल्ट के साथ जुड़े रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।